हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि सर्दी खांसी कफ से कैसे आप जल्द से जल्द राहत पा सकते हैं। मिनटों में आपको इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा और 2 से 3 दिन में जड़ से ख़त्म हो जाएगा। जैसे कि आप सब जानते हैं कि सर्दी का मौसम स्टार्ट हो गया है और मौसम चेंज पे खांसी जुकाम सर्दी ये सब नॉर्मल है और इससे छुटकारा कैसे पाया जाएगा ये मैं आपको बताऊंगी बिना कोई साइड इफ़ेक्ट्स के। जैसे कि आप सब जानते हैं कि एंटीबायोटिक्स से कितना साइड इफ़ेक्ट्स होता है, शरीर को कितना हार्म पहुंचाती है। इसके बजाय आप एक अच्छा और घरेलू उपचार कर सकते हैं और जो कि 2 से 3 दिन में आपको जड़ से खांसी जुकाम मिटा देगा। आप देख रहे हैं मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स इकट्ठे करके रख रखे हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ तुलसी का जूस लिया है। तुलसी इंस्टेंट रिलीफ देती है कफ एंड कोल्ड में। उसके बाद मैंने यहाँ काली मिर्च ली है। काली मिर्च छाती की जकड़न को दूर करता है। उसके बाद अदरक का जूस, अदरक कफ एंड कोल्ड में गले के दर्द को राहत देती है। उसके बाद मैंने यहाँ इलायची और लौंग लिया है। इलायची सर्दी में सांस लेने में राहत देती है, लौंग कफ को ख़त्म करती है। उसके बाद मैंने यहाँ सॉल्ट का पाउडर लिया है। सॉल्ट का बॉडी को वार्म करता है, कोल्ड को आगे होने से रोकता है। उसके बाद मैंने इतनी अदरक ली है। उसके बाद 8 से 10 पत्ते तुलसी के लेने हैं। चुटकी भर आपको हल्दी लेनी है। उसके बाद 2 से 3 दाने आपको काली मिर्च के लेने हैं। फिर आपको 3 लौंग लेनी है, 2 इलायची लेनी है। इस सब का पाउडर फॉर्म करना है। उसके बाद आधी छोटी चम्मच आपको सॉल्ट का पाउडर लेना है। 1/4 छोटी चम्मच आपको तुलसी का जूस लेना है। आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही हो। आधा चम्मच आपको अदरक का जूस लेना है। ये कफ एंड कोल्ड में गले के दर्द को राहत देती है। उसके बाद आपको हल्दी लेनी है। हल्दी गले की खराश को मिटाती है। 1/4 छोटी चम्मच आपको हल्दी लेनी है। उसके बाद 2 इलायची लेनी है आपको, यहाँ मैंने पाउडर फॉर्म बना रखा है। इसके बाद 3 लौंग लेनी है। फिर 2 से 3 काली मिर्च लेनी है आपको। सबका पाउडर फॉर्म बना लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर नए हैं तो, वीडियो को लाइक करिए। इसके बाद मैंने यहाँ शहद लिया है। शहद खांसी और गले के दर्द में आराम देता है। आपको यहाँ आधा चम्मच शहद लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। आपको ये बहुत इंस्टेंट रिलीफ देगा। ये जो मैं होम रेमेडी आपको बता रही हूँ, ये देखिए बन के तैयार हो गया है। आपको मिनटों में राहत मिलेगी कफ एंड कोल्ड से। तो ये थी फ्रेंड्स होम रेमेडी कफ खांसी सर्दी को दूर करने की। अब आपको डॉक्टर के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब भी आपको कफ खांसी सर्दी हो तो प्लीज़ मेरा ये घरेलू उपचार ट्राई करिए और कफ खांसी सर्दी को जड़ से मिटाइए। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करके ज़रूर जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, बेल आइकन को हिट करिए ताकि आपको कोई भी मेरा वीडियो आए तो नोटिफिकेशन पहुंच जाए। चलिए तो अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।